आज हमारी शादी को पूरे 25 साल हो गए हैं। सुबह जब मैं मंदिर में दिया जलाकर लौटी तो टेबल पर एक छोटा सा लिफाफा रखा था। लिफाफा पर लिखा था मेरी पत्नी सीमा के नाम, तुम्हारा पति मनोज। फोटो पर मुस्कान आई पर आंखों में नमी उतर आई। मनोज को तो सालगिरह की तारीख याद ही नहीं रहती। फिर आज ये खत धीरे से लिफाफा खोला। भीतर पुराने जमाने वाले नीले रंग के पोस्ट कार्ड जैसा कागज था। शायद उन्होंने जानबूझकर वैसा चुना था जैसा वो मुझे शादी के पहले लिखा करते थे। खत में लिखा था, सीमा, जब मैंने पहली बार तुम्हें लाल साड़ी में देखा था तब सोचा था बस यह लड़की मेरी ज़िंदगी संभाल सकती है। और आज इतने सालों बाद मुझे एहसास होता है कि मैंने कभी गलत नहीं सोचा। तुम्हारे साथ बिताई ये 25 साल किसी फिल्म की तरह हैं। कभी रोमांस, कभी झगड़े, कभी तकरार, कभी चुप्पियाँ, पर हर सीन में तुम ही मेरी हीरोइन। मुझे आज भी याद है वो दिन जब हमारे पास पैसे नहीं थे। तुमने अपने गहने बेचकर बच्चों की फीस भर दी थी, और वो भी जब तब तुम्हारे मन में हजारों सपने थे। तुम्हारी वो मुस्कान जो मैंने मुश्किल वक्त पे भी नहीं टूटने दी, वही मेरी सबसे बड़ी जीत है। मैं जानता हूँ मैंने कई बार तुम्हें दुख पहुँचाया, कभी ऑफिस के तनाव में चिल्ला दिया, कभी दोस्तों के सामने तुम्हारी बात काट दी, पर तुम हर बार चुप रही क्योंकि तुम्हें हमारा रिश्ता बचाना था। अब जब बालों में सफ़ेदी दिखती है और आंखों पर चश्मा चढ़ जाता है तो महसूस होता है कि असली खूबसूरती वही थी जो तुम्हारे धैर्य में थी, तुम्हारे स्नेह में थी, तुम्हारे ठीक है रहने दो कह देने में थी। आज शादी की सालगिरह पर मैं किसी होटल में डिनर नहीं कराना चाहता था, ना कोई गिफ्ट देना चाहता हूँ। बस इतना कहना चाहता हूँ, अगर अगला जन्म सच में होता है तो मैं फिर से वही गलती करना चाहूँगा। ये प्यार में पढ़ने की, तुम्हारा मनोज। खत पढ़ते पढ़ते मेरी आंखें भीग चुकी थी। मैंने पल्लू से आंसू आंसू पोंछे और रसोई में जाकर चाय बनाने लगी। तभी पीछे से मनोज की आवाज़ आई, सीमा, चाय बन गई? मैं पलट कर बोली, हाँ बन गई, पर आज मैं पिलाऊंगी, तुम बैठो। वो मुस्कुराए जैसे कोई बच्चा पकड़ा गया हो टेबल पर। बैठे और बोले, कैसा लगा मेरा खत? मैंने कहा, जितना तुम्हें लिखा है उससे ज़्यादा मैं महसूस कर चुकी हूँ। कुछ पल की चुप्पी थी, फिर मनोज ने धीरे से कहा, तुम्हें पता है सीमा, जब बच्चे छोटे थे मैं सोचता था कि ये शादी बस जिम्मेदारी है, पर जब एक दिन मैं बीमार पड़ा और तुमने बिना सोए पूरी रात मेरे माथे पर पट्टी रखी थी, तब समझ आया प्यार आई लव यू कहने से नहीं होता। वो तो किसी की धड़कन के साथ खुद को जोड़ लेने का नाम है। मैंने मुस्कुरा कर पूछा, अब देर से ही सही ये सब कहना क्यों सूझा? उन्होंने हंसते हुए कहा, क्योंकि अब डर लगता है सीमा, वक्त बहुत तेज भाग रहा है, कहीं कुछ कहे बिना ही जिंदगी बीत ना जाए। दोपहर का वक्त था। मनोज ने पुराने एल्बम निकाले। हम दोनों में एक तस्वीर उठाई, शादी की, बच्चों के जन्मदिन की, पहली बार घूमने की और आखिरी बार जब सासू माँ हमारे साथ थी। हर तस्वीर में एक कहानी थी, कहीं हंसी, कहीं आंसू, कहीं संघर्ष। मनोज बोले, तुम्हें याद है वो किराए का घर जहाँ छत टपकती थी? मैं हंस पड़ी, हाँ, और तुम बाल्टी लगाते हुए खुद गीले हो जाते थे, और तुम, उन्होंने कहा, हर बात कहती थी, कोई बात नहीं मनोज, बारिश है, मौसम का मजा लो। तो ठहाके लगाने लगे जैसे वक्त के पहिए उल्टे घूम गए हों। शाम को बच्चे वीडियो कॉल पर आए। बेटा बोला, माँ पापा आप दोनों अभी भी वैसे ही लगते हो जैसे पुराने फोटो में। मैं मुस्कुराई, बस फोटो में रंग बदल गया है बेटा, प्यार वही है। मनोज बोले, तुम लोग तो बड़े हो गए हो, अब हमारी बारी है बूढ़े बच्चों जैसी जिंदगी जीने की। रात को हमने छत पर खाना खाया। मनोज ने आसमान की तरफ देखा और बोले, सीमा देखो, वो तारा वही है जो हमारी शादी की रात मैंने तुम्हें दिखाया था, जब बिजली चढ़ गई थी और तुमने कहा था काश हमारी ज़िंदगी भी इतनी रोशन हो। देखो हो गई ना। मैंने धीरे से उनका हाथ पकड़ा। हाँ मनोज, हो गई। कभी धूप कभी छाँव, पर रोशनी हमेशा ही रहा करती है। आजकल प्यार इंस्टाग्राम की पोस्ट और व्हाट्सएप के स्टेटस तक सीमित रह गया, पर असली प्यार वो है जो 25 साल बाद भी बिना कहे समझ लिया जाए।
जो हर झगड़े के बाद भी साथ बैठकर चाय पी ले, जो हर सालगिरह पर गिफ्ट नहीं बल्कि एक एहसास दे जाए कि हम अभी भी साथ हैं और यही हमारी सबसे बड़ी जीत है। उस रात जब हम दोनों साथ लेटे, मनोज ने धीरे से कहा, सीमा तुम्हें डर नहीं लगता, उम्र निकल रही है। मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया, नहीं मनोज, क्योंकि हर उम्र में तुम्हारे साथ रहना ही तो मेरी जवानी है। अगर आपको भी लगता है कि सच्चा प्यार यही है जो वक्त के साथ और गहराता है, तो इस कहानी को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि कुछ एहसास शब्दों में नहीं दिलों में बसते हैं।